नमस्कार ब्रेकिंग न्यूज को स्वागत करुछि मुनलिनी। न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन परे एक्शन मोड रे प्रशासन। न्यूज 7 स्टिंग परे गिरफ हैला किंगपिन। नुआपड़ा रे कोरेक्स स्लो पॉइजन कारबार चलिथिबा बेले पुलिस कब्जा रे किंगपिन आबिद हुसैन जिलार विभिन्न अंचल रे एजेंट जरिया से व्यापार करुथिला। एने नुआपड़ा थाना अधिकारी आदित्य महाकोट सूचना दैछंती। न्यूज 7 रो स्टिंग ऑपरेशन परे पुलिस खोलताड़ चलाइछे। वर्तमान सुधा केवल नुआपड़ा जिले में 6 जन को गिरफ्त कर सारा पुलिस। सेहीपरि एही बेआईन कारबार गिरफ्त संख्या एवं 12 छुई। पश्चिम ओडिशा रे किभली बेआईन कप सिरप कारबार चली से स्टिंग ऑपरेशन करथिला न्यूज 7। स्टिंग ऑपरेशन पर पश्चिम ओडिशा रे एबे सुधा 12 जन गिरफ्त हेलेनी। पूर्वरु नुआपड़ा और सोनपुर 8 जन को धरिथिला पुलिस। आज नुआपड़ारू किंगपिन धरा पड़ी। न्यूज 7 स्टिंग पर एक्शन नेबाकू निर्देश देथिले स्वास्थ्य मंत्री नव दास। पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप रो कला बाजार देखाइथिला न्यूज 7। सिरप लो पॉइजन ना रे न्यूज 7 रे खबर प्रसारण होइथिला। ए संपर्क अधिक सूचना देवाई आम सहित फोन लाइन में जोड़े आम प्रतिनिधि सुशांत कर। सुशांत, न्यूज 7 रो स्टिंग ऑपरेशन परे वर्तमान प्रभाव पड़ी बोली कहि परिबा एवं जे यार मास्टरमाइंड बा किंगपिन गिरफ निहाती भाव में देखो तो स्लो पॉइजन स्टिंग ऑपरेशन पर निहाती भाव में नुआपड़ा पुलिस एक्शन मोड को आम जब पूरा घटना को कहवा तेज नुआपड़ा पुलिस 6 मास भितर 422 बोतल कप सिरप जबत करने समुदाय 11 जन को गिरफ्त कर सारे। तेरे स्लो पॉइजन जो स्टिंग ऑपरेशन होता न्यूज 7 तार पर एक्शन मोड को आसी प्रथम 5 जन को गिरफ्त कर ताड़ करी आज किंगपिन कह खडिया रोड रो आबिद हुसैन को नुआपड़ा पुलिस गिरफ्त कर। सुशांत, सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा होची किंगपिन को गिरफ्त करा जिबा परे केते शीघ्र कोर्ट चालान करा जिवो, केते शीघ्र गिरफ्त करा क्षमा करबे केते शीघ्र को कोर्ट रे हाजिर करा जिवो से नै किछि निर्दिष्ट सूचना सामना को आसुछि कि देखंतु किंगपिन आबिद हुसैन को गिरफ्त कला परे ताकू तुरंत कोर्ट चालान करा जिवो बोले जहां हमकु थाना अधिकारी आदित्य महाको सूचना दैछन्ते। तेबे आगामी दिन रे आउ क्यों अंचल रे भली कप सिरप करुवा एजेंट रखी व्यापार करुवा किंगपिन माने अछंती ताकू मध्य तदंत परिसर भुक्त को निया जायछि बोले जहां थाना अधिकारी हमको सूचना दैछन्ती। ओके सुशांत, सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा होछि जे स्वास्थ्य मंत्री एने सीधा सड़क कहि सारी छंती जे जदि एई घटना रे काहर संपृक्ति आसीबो ता विरोध रे दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जिवो एवं एई आधार जेतु राज्यर तमाम स्थान रे अनेक स्थान रे एही रैकेट सक्रिय रहिछंती किभली भाबरे से समस्त को धरिबा पई स्वतंत्र भाबरे ब्लूप्रिंट प्रस्तुत करा जिवो कि नाही से नै किछि पुलिस सूचना रखुछंती कि निहाती भाव में देखो जेहेतु नुआपड़ा जिले में कोमना एवं सदर नुआपड़ा कोरेक्स एक गड़ बोली जहाँ कहुच्छी जो कोरेक्स बेपार धूमधाम रे चले एवं विभिन्न समय विभिन्न स्थान में पुलिस चढ़ाऊ कर विभिन्न लोक गिरफ्त करने सहित अनेक कप बोतल जबत कर। जितेबले नुआपड़ा जिले में कप सिरप बेपार बढ़ी चली युवपीढ़ी बेकार होती पथभ्रष्ट होती एने एसपी सहित आम जहाँ कथबार्ता एक दल गठन कर कोरेक्स बेपार जो माने भी संश्लिष्ट अच्छा कोरेक्स बेपार जो माने भी करुछंती को आगामी दिन में निहाती भाव में गिरफ्त करा जाय नुआपड़ा को तो कोरेक्स मुक्त नुआपड़ा करा जियो बोले जहां हमको सूचना दैछथि। ओके सुशांत, आउ एक गुरुत्वपूर्ण कथा मध्ये सामना को आसुची कारण जेभली भाव में आपण सूचना रखुतिले जे ए कप सिरप रो कब्जा रे अनेक युवगोष्ठी रहिछंती कॉलेज रे पाठ पढुथिबा छात्र माने रहिछंती। तबे ए घटना रे जेतबेले किंगपिन को गिरफ्त करा जायछि सेतबेले एहा को नै बुद्धिजीवी किछि प्रतिक्रिया रखुचंती कि जे जदी पुलिस से एभली एक्टिव मोड रे रहबा आगामी दिन रे ए सबु ऊपर गोटे प्रकार रोक लागि परिबो। निहाती देखो जिते बड़े भी जेभली एक अपराधी को धरा जाए सबु समय रे साधारण जनता प्रतिक्रिया रहे जहाँ ठीक है पुलिस तार एक्शन को आसी एवं दोषी को धरी निहाती भाव में जदि आम कहवा कप सिरप किंगपिन ये कहुच्छी आज धराई निहाती भाव में चर्चार विषय होती। तेरे आगामी दिन में आउ क्यों माने यार बेपार कर निहाती धरवा जरूरी पड़ी।
बहुत बहुत धन्यवाद सुशांत आपंक समस्त सूचना रतलाम प्रतिनिधि सुशांत कर जी के प्रसंग अधिक सूचना देते।